सो हाय गाइस, हम नहाने के लिए यहाँ रिवर में आए थे और अब नहा के फ्रेश होके घर जा रहे हैं। तो आप सबको मेरा इस वीडियो में यही बोलना चाहता हूँ कि जो पानी टंकी नहीं देखे हैं वो लोग आ जाइए देखने के लिए और एंजॉय कीजिए। कहीं अजय अबे गुया मोर से बिताए ले, नजर से नजर मिलाए